हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 12 प्रो सीरीज़ में अगर आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आती या फिर बहुत कम आवाज़ आती है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको बताएंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो एक बार अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको मोबाइल में सेटिंग्स ओपन करके एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है। एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना होगा। रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें, देन यहाँ पे आपको जो सेकेंड ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑल सेटिंग्स का, सिंपल आपको इसका यूज़ करना है और मोबाइल की जो ऑल सेटिंग्स रहती है उसको रीसेट करना है। इसमें क्या होगा, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। एंड ये मेथड का अगर आप यूज़ करेंगे तो 100% आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।